क्या सर? ये है डीसी सर, डीसी अवंती सर। बैठो ना, फोटो वगैरह लो, कोई दिक्कत नहीं है। आप सब इतनी रक्षा करते हो हमारे, हम फोटो तो ले सकते हैं। नीचे लगती है सर, लेकिन हम क्या करें, एक्सप्लोर करना है। हाँ सर बैठो यार, इन्हीं बंदों के कारण हम सेफ है भाई। ये मेरी गाड़ी ना इस साइड कभी गई नहीं है सर। यहाँ पे हमारे साथ आर्मी के जवान बहुत सारे एंड इज्जत है इनके लिए, बिकॉज इन्हीं बंदों के कारण ना आज हम यहाँ पे हैं भाई। अभी बहुत अच्छा लगता है भाई। सर देख पा रहे हो सर कितने सेक्सी लग रहे हैं इस पे यार। खतरनाक है भाई, एक नंबर सर। ओके सर, जय हिंद, मिलते हैं सर। ओके सर, बहुत अच्छा लगा मिलकर।